वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आज मैं आई हूँ अपनी अम्मी के यहाँ। तो मैं बना रही हूँ चिकन रोल। ये आप देख सकते हैं, ये मेरी अम्मी ने मसाला तैयार किया है, सारी वेजिटेबल्स और चिकन है इसमें। और अब मैं बना रही हूँ चिकन का। रोल। दरअसल मेरी भाभी बना रही थी, अब मेरी भाभी बहुत बिजी है तो मैं हेल्प करवा रही हूँ। दिखाओ इधर। ये आप देख सकते हैं। अब हम करेंगे इनको फ्राई। तो फर्स्ट वाला अब ये देख सकते हैं आप, हम फ्राई कर रहे हैं। दिखा, क्लोज दिखा। पहला रोल तैयार हो चुका है। ये है होममेड चिकन रोल। अच्छा, खा के भी दिखा दे। अभी हम टेस्ट नहीं करेंगे, एक साथ सब लोग टेस्ट करेंगे। ओके, सो वेट एंड वॉच। तो जी गाइस, ये हमारे तूफानी रोल तैयार हैं। ये आप देख सकते हैं, ये नानी के घर के रोल है, ठीक है ना। रोल के रोल है ये। ये रोला है, दुनिया भर का रोला।